हेलो एवरीवन, हेलो हेलो वेलकम ऑल इन दिस वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज्ड बाय मदर इंडिया हियर। वी विल हैव ब्रीफिंग सेशन एंड ड्यूरिंग द ब्रीफिंग सेशन वी विल बी शोइंग टाइम सम द वीडियो बाइट्स एंड आफ्टर दैट वी विल हैव क्वेश्चन आंसर सेशन। Today's virtual press conference, the main spokesperson is Kiara Mittal, the world's youngest banker and editor, a 7-year-old girl who is road safety ambassador and advocating to raise awareness, participating in many public awareness programs, and registered a world record also. And a recipient of various awards. I welcome Kiara Mittal and all the road users to join us in this virtual press conference. We have also Dr. Josana Singh, psychologist and ambassador for road safety. I invite Kiara Mittal to start the briefing. Yes. Namaskar and good evening, everyone. Hi, I'm Kiara Mittal from Mother India Care. Thank you, media people, for participating in this virtual press conference for a Vision Zero goal, that is, zero death and no serious injury by road crash in India. Let me complete the briefing. Then, in the interactive session, you can ask the questions related to our Vision Zero goal. Mother India Care was registered on 26th of November 2014 on the death anniversary of the founder of Mother India Care. He died unattended at roadside, and nobody came forward to help him for 4 hours. This should not happen with anyone else. Hence, the founder has made road safety his passion. United Nations, government, and the key stakeholders are putting in a lot of efforts to reduce these road accidents. United Nations has also proclaimed the years 2021 to 2030 as the second decade of action for road safety. Mother India Care has prepared the 10 pillars of Taking Action Plan 2021 to 2030 on National Road Safety, or Vision Zero Goal, that is, a noble cause of zero death and no serious injury by road crash in India. Vision without action is a daydream. Action without vision is a nightmare. So I request everyone to get involved and achieve our Vision Zero goal. Without your involvement, we can't succeed. And with your involvement, we can't fail. So I request my 130 crore fellow citizens to get involved and achieve our Vision Zero goal. We will show some of the slides related to our Decade Action Plan. After that, I will complete my briefing. Slide show goals now. Every year around the world, over 1.25 million people die because of road traffic crashes and millions more are injured. But we know that road traffic deaths and injuries can be prevented. The World Health Organization, together with world experts and partner organizations, has synthesized evidence-based measures that can significantly reduce road traffic fatalities and injuries. The result is Save Lives, a package with 6 effective strategies and 22 interventions for reducing the impact of road traffic crashes. These are S, as in speed management, L, as in leadership, I, as in infrastructure design and improvement, V, as in
Vehicle safety standards. E as in enforcement of road traffic laws, and S as in survival after a crash. S stands for speed management. The faster a vehicle is moving on the road, the more likely it is to be involved in a crash, resulting in injuries or even death. Speeding is a major risk factor, but speed management interventions can influence a driver's speed. Set speed limits appropriate to the function of the road. Enforce speed limits using speed cameras to identify offenders, and applying appropriate penalties such as demerit points on a driver's license. Modify roads to calm traffic, particularly where road users mix with chicanes, roundabouts, road narrowing, and speed bumps. Finally, require car makers to install new technologies that can warn speeding drivers or even slow down the vehicle for them. L stands for leadership. Leaders must ensure collaboration across a diverse group of actors and create an agency. Such an agency should spearhead road safety, develop a road safety strategy, and fund it. In addition, a road safety agency should evaluate the impact of road safety strategies, harmonize and improve road traffic injury data, and raise awareness and increase public support. I stands for infrastructure. Government should ensure that all roads, existing and new ones, include safety standards. Provide pedestrians with safe infrastructure, such as sidewalks. Create bicycle and motorcycle lanes. Make the sides of roads safer. Design safer intersections. Separate access roads from through roads. Create vehicle-free zones. Restrict traffic and speed in residential, commercial, and school zones. And improve public transport. V stands for vehicle safety. Safe vehicles are essential to avoid road traffic crashes, injuries, and deaths. The basic safety standards recommended by the UN are standards on frontal and side impact to protect occupants, electronic stability control to prevent skidding and loss of control when steering, softer bumpers and modifications to the front end of vehicles for pedestrian protection, seat belts and seatbelt anchorage regulations, ISOFIX anchorage points for child restraints which secure the seat directly to the frame of the vehicle, and for motorcycles, anti-lock braking devices and daytime running lights. E stands for enforcement of traffic laws. Speeding laws should set speeds on urban roads of 50 kilometers per hour or less, and local authorities should be able to modify these laws as necessary. National drink driving laws should be based on blood alcohol concentration and establish a limit for general population of 0.05 grams per deciliter and of 0.02 grams per deciliter for young or novice drivers. Motorcycle laws should ensure all motorcycle drivers and passengers wear and fasten quality standard helmets on all road types and no matter what the engine type. Seatbelt laws should apply to drivers and passengers on the front and rear seats. Child restraint laws should ensure the use of restraints based on age, weight, or height, and restrict children under a certain age or height from sitting in the front seat. As society changes, road safety laws need to be updated to account for new risks. Building public trust encourages people to obey the law, especially if they believe it is enforced fairly. S also stands for survival after a crash.
in order to provide timely emergency care and mitigate the consequences of road traffic crashes, develop an organized and integrated pre-hospital and facility-based emergency care system. Ensure universal access to emergency care, regardless of ability to pay. Develop standards for emergency care at all facilities to ensure timely recognition, resuscitation, and referral of injured patients. Establish a government agency to coordinate pre-hospital and hospital-based emergency care. Assess the emergency care system in the country. Train health workers, first responders, and others whose jobs often put them at the scene of crashes. Prioritizing investment in these six strategies and their related interventions will save lives. Find out more about improving road safety by reading WHO's Save Lives package. I would like to request Kiara Mittal to continue this press conference. Yes, ma'am. Every 1 minute, one road crash in India. Every 4 minutes, one death due to road crash in India. These road crash deaths are human-induced disaster which needs immediate action. We all need to put a brake to these road crash deaths. We all are fighting with coronavirus, but do you know there is one more virus waiting to infect us? Yes. It is none other than the BRS virus, bad road sense virus. I repeat, BRS virus, bad road sense virus, which is more deadly and dangerous. The best way to prevent its infection is to sign a road safety pledge and follow it. Otherwise, this BRS virus is killing the road users on the spot itself. Because when a person is infected with the BRS virus, he shows no symptoms and nobody knows when he got infected and then he will kill the another road user. What we have learned from this corona time is that we should not only practice road safety, but we should learn the importance of road safety also. We all are road users and we all have many road issues. It is up to us to decide which group do we belong to, the problem-making road user group or the problem-solving road user group. I repeat and ask each one of you, which group do you belong to, the problem-making road user group or the solution-making road user group? You can decide and join me in my second action plan of the solution making group for all the road users and for all the road issues. After the slideshow, we will continue. Slideshow goes now. में वो पहले भारतवासी थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में इलेक्ट हुए थे। उनकी किताब पावर्टी इन ब्रिटिश रूल इन इंडिया ने ही अंग्रेजों की लूट के बारे में हम हिंदुस्तानियों की आंखें खोल दी थी। आप पारसी लोग जो हैं, हमारे देश की शान हैं। मैं आपको पारसी दिख रहा हूँ। आप पारसी नहीं है, आप पारसी नहीं है, है? आप दादा भाई नौरोजी के बेटे, मतलब ये रोड आपके बाप की नहीं है? मैंने कब कहा ये रोड मेरे बाप की है? फिर बिना सीट बेल्ट पाए फोन ते गल कर दे, शर्म नहीं आंदी तुहानू? हेलो, पैसे पार देना पाजी। फर्ज करो ए रोड मेरे बाप दी होंदी, फिर ते मैं उन्नू भी फड़ लैंदा। आपकी और सबकी सुरक्षा के लिए ट्रैफिक नियमों का कृपया पालन कीजिए, क्योंकि रोड किसी के बाप के नहीं है। शाबाश, सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। अरे मरी क्या, सॉरी सर, मैं
मैंने आपको देखा नहीं, लेकिन मैंने आपको देखा, मैंने आपको पहचान भी लिया। मैं आपके पिताजी को बहुत अच्छी तरह जानता, बहुत महान इंसान थे, उनकी मैंने सारी किताबें पढ़ी, मैं तो उनका बहुत बड़ा फैन हूँ। सुबह ही मैंने उनके फोटो पर हार भी चढ़ाया। फोटो? और मेरा बाप तो जिंदा है। तिलक साहब जिंदा है? तिलक? हाँ। अरे मेरे बाप का नाम रसिकलाल है। रसिकलाल? लोकमान्य तिलक? ये आपके बाप का रोड नहीं है? तो फिर नो एंट्री पे एंट्री क्यों लिया आपने? मुझे माफ कर दीजिए। देखिए, आपकी और सबकी सुरक्षा के लिए ट्रैफिक नियमों का कृपया करके पालन कीजिए, क्योंकि रोड किसी के बाप का नहीं है। वेरी गुड, चलिए रिवर्स लीजिए। सड़क सुरक्षा, जीवन रक्षा। बैठिए मैडम, बैठिए। अरे देखो इनको, इनकी नाक देखो, बिल्कुल अपने पिताजी से मिलती है। देखो इसकी आंखें देखो। पता है तेरे पिताजी ने हमें हंसाया है, रुलाया है, मनोरंजन दिया है। मतलब कौन सा गाना था? एक चतुर नार बड़ी होशियार है, क्या गाना था वो? अरे बेटो, तू यहाँ क्या कर रहा है? और ये दोनों लड़कियां कौन है? देखिए भाई साहब, आप कौन है? जी मैं इसका बाप हूँ। आप इसके बाप हूँ? महमूद का बेटा नहीं है तू? अरे हास्य कलाकार महमूद, ये तेरे बाप का रोड नहीं है? जी नहीं। तो फिर बिना हेलमेट के दो लड़कियों को बिठा के रूम रूम करते शर्म नहीं आती तुम्हें? चलान तो कटेगा भैया तेरा। और अभी उतर के लेके जाओ। आपकी और सबकी सुरक्षा के लिए कृपया ट्रैफिक नियमों का पालन कीजिए, क्योंकि रोड किसी के बाप का नहीं। शाबाश, सड़क सुरक्षा, जीवन रक्षा। जी हाँ, जैसा कि आपने देखा कि जो सड़क है, जो रोड्स हैं, वो वाकई ही किसी के बाप की नहीं है कि हम अपनी मर्जी करते फिरें, अपनी मर्जी से जैसे मर्जी बाइक चलाएं, जिधर को मर्जी जाएं और जैसे मर्जी दो से ज्यादा जो सीट नहीं अवेलेबल होती टू व्हीलर्स में, वहां पे हम चार चार तीन या फिर इससे भी ज्यादा जो लोगों को लेके ड्राइव करते हैं और ऐसे ड्राइव करते हैं कि खुद की जान को तो रिस्क है ही है, मगर दूसरों की जान को भी हम रिस्क में जरूर डाल देते हैं। तो ऐसे में ये चालान तो वाकई ही बनता है, और ये चालान मुझे लगता है फिर भी काफी बेटर है, बजाय के किसी की जान चली जाए, वो चालान बहुत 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 बुरा है। भगवान ना करे ऐसे किसी का भी चालान कटे, मगर भगवान के ऊपर हम क्यों छोड़ रहे हैं? सबसे पहले हम अपने आप को देखें ना, हम ऐसा कर रहे हैं तो हमारा चालान कटेगा ही कटेगा। तो अगर दोनों टाइप के चालान से बचना है तो हमें वाकई ही इन जो तीन एड हमने आपको दिखाई हैं, एज अ रोड यूजर्स हम सबको बचना है और ऐसा करने से दूसरों को भी रोकना है। तो अब बारी आती है, मैं गुरु नाथा रेड्डी जी को जो है इस शो में इनवाइट करती हूँ। नमस्कार गुरु सर, यू कैन आस्क द क्वेश्चंस फ्रॉम क्यारा। यू प्लीज अनम्यूट योर माइक गुरु जी। Okay, Kaira, how are you? I'm fine. Can you hear me? Yes, okay. Sir. Kaira, I'll ask you a straightforward question. Kaira, do you think you can achieve such a dream goal of zero death and no serious injury by road accident in India? Yes, we can achieve with our Digit Action Plan and if road users join us. Okay. Well said, Kaira. I have another question. Kaira, road users have lot of problem. Do you have any plan to solve their problems? Yes.
road users can send us their problems. We will approach government to address their problems. Thank you, Kaira. Welcome, sir. थैंक यू गुरुजी फॉर क्वेश्चंस. तो अब बारी आती है, मैं कुछ क्वेश्चंस करूंगी क्यारा आपसे. तो मेरा पहला क्वेश्चन है आपसे, सड़क पर हर रोज जो जो दुर्घटनाएं हो रही हैं, उनके बारे में आपका क्या कहना है? ये बहुत दुख की बात है कि बार बार इतने सारे रोड एक्सीडेंट्स हो रहे हैं. हमें इस पर ध्यान देना चाहिए और इसे नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए. करेक्ट, वाकई में ही हमें नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए. ये जो रोड एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, ये वाकई में सीरियस मैटर है और अब वक्त है इसके ऊपर सोचने का, और सोच के देन अप्लाई करने का भी वक्त है. सिर्फ सोच के हम छोड़ देंगे तो कुछ भी नहीं बदलेगा. तो शुरुआत दूसरों से नहीं, हमें अपने आप से ही करनी होगी. जी हाँ, मेरे क्षेत्र में सड़कों की हालत बहुत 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 खराब है और कोई भी सड़क की मुरम्मत के लिए कार्रवाई नहीं कर रहा. इस मुद्दे पर आपकी क्या योजना है? ताली एक हाथ से नहीं, दोनों हाथों से बजती है. Please give us the exact location of your place so that we can help you and our people will reach out to you very very soon. सही कहा क्यारा, वाकई ताड़ी एक हाथ से नहीं दोनों हाथों से बजती है. कहीं ना कहीं तो कसूर हमारा भी है और हम ब्लेम करने लग जाते हैं ऑलवेज गवर्नमेंट को. तो डेफिनेटली हम आपकी बात के ऊपर जो है वो पूरा ध्यान करेंगे और अपनी लोकेशन की जो एग्जैक्ट सिचुएशन है, एग्जैक्ट लोकेशन है, वो आपको जरूर सेंड करेंगे ताकि गवर्नमेंट से पहले आप From the help of Mother India Care, जो है आप हमारी रोड्स की हालत को सुधार पाएं. तो क्यारा, मेरा next question है आपसे. रोड जंक्शन पर मेरे घर के पास हमें एक ट्रैफिक पुलिस वाले की जरूरत है. निवासी इस जंक्शन का प्रबंधन कर रहे हैं और लोग अक्सर झगड़ा करने लगते हैं. सब लोग शांति से बैठ के अपना पक्का डिसीजन बनाइए ताकि हम आपकी मदद कर सके. हम आपकी मदद जरूर करेंगे. यही आशा के साथ हम जुड़े हैं आप लोगों के साथ, यानी कि मदर इंडिया केयर के साथ. डेफिनेटली हम ये आशा करते हैं कि इसी तरह से आप हमारी सपोर्ट करते रहे और हम आपके सपोर्ट करते रहे. तो सड़क पे दुर्घटना हो जाए तो लोग अक्सर हेल्प नहीं करते हैं, देखकर भी अनदेखा करके चले जाते हैं. कुछ कहना चाहेंगे आप ऐसे लोगों के बारे में? जिंदगी बहुत ही अनमोल होती है. अगर कल को आपके फैमिली में से किसी मेंबर का एक्सीडेंट हो गया तो क्या आप उसको सड़क पे ऐसे ही छोड़ देंगे? क्या आप उसको नेग्लेक्ट करेंगे? क्या आप उसको अनदेखा छोड़ देंगे? नहीं ना, इसी तरह आपको दूसरों की भी मदद करनी चाहिए. जी हाँ, बिल्कुल सही कहा. जब घर पे अपने घर पे आग लगती है तो तब पता चलता है उसका से क्या होता है, वरना जब दूसरे के घर पे लगती है तो ऐसा लगता है जैसे बसंता देता ही है. वाकई में जब हमें जरूरत होगी और हमारा कहीं पे रोड एक्सीडेंट हो गया तो जब हम मदद के लिए चलाएंगे और कोई आगे नहीं आएगा, तब पता चलेगा कि एग्जैक्ट क्या फीलिंग होती है जब कोई हमें मदद के लिए पुकार रहा होता है और हम उसकी मदद नहीं करते, देखकर भी वहां से क्रॉस करके निकल जाते हैं और ऐसे सोचे कि हमें क्या जरूरत है ऐसे झमेले में पड़ने की, ये पुलिस केस बन जाएगा या फिर हम कहीं और मुसीबत में फंस जाएंगे. जी सही कहा आपने क्यारा. तो यहाँ भी हमारे साथ एक और
बेटी जुड़ चुकी है कैलाश विश्वनाथ शर्मा, वो क्यारा आपसे कुछ क्वेश्चन करेंगी। यस आई वेलकम कैलाश विश्वनाथ शर्मा जी। जी मैं उनकी बेटी बोल रही हूँ। हेलो क्यारा, प्लीज पहले आप अपना नाम बता दीजिए। मेरा नाम पलक शर्मा है। तो वेलकम पलक शर्मा, मैं पूछना चाहती थी कि सड़क पर से हम जैसे छोटे छोटे बच्चे बाइसाइकिल चलाते हैं, तो कुछ थोड़े बड़े भी होते हैं जो बिना लाइसेंस के स्कूटी भी चलाते हैं, उनके लिए क्या कहना है आपको? मैं उनके पेरेंट्स से बोलना चाहती हूँ कि कृपया उनको ऐसा मत करने दे, वरना उनका एक्सीडेंट हो सकता है। हाँ जी, थैंक यू क्यारा। पलक शर्मा जी आपका बहुत बहुत थैंक्स कि आपने यहाँ पे आके जो क्यारा से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा। वाकई में एज अ पेरेंट्स हम लोग ऐसी गलती करते हैं, कुछ हमारे बच्चे जिद करते हैं कि यस हम उनको जब वो 18 के नहीं हुए होते कंप्लीट तो हम उनको बोल देते हैं कि ठीक है, अलाउ करते हैं, पहले पेरेंट्स अलाउ करते हैं तभी बच्चे लेके जाते हैं, बच्चे जिद करते हैं। अगर हमें उन बच्चों को शुरुआत में ही जो है रोक लें, ऐसा करने से रोके और बताए कि यस आपकी जो अनगहली से अनदेखा से जो एक्सीडेंट होता है उससे सिर्फ वो ही नहीं, उनकी पूरी फैमिली जो है वो प्रॉब्लम में आ सकती है। आपने बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा, थैंक यू। क्या आपको कोई और क्वेश्चन पूछना है? नहीं, मेरे तरफ से हो गया, थैंक यू सो मच। थैंक यू पलक जी। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट एंकर्स एंकर कृष्णा मनी, जो रोड सेफ्टी पे आपको कुछ टिप्स देंगे, एंड शी इज द एम्बेसडर ऑफ मदर इंडिया क्यूरा। वेलकम एक्ट्रेस एंकर कृष्णा मनी। Good afternoon everyone. Yes, so Kiara, you did a very beautiful presentation and I love what you said. Yeah. But they are talking about it in a very general way. Why do you think people drive very rashly? What are the circumstances that provoke people to drive rashly? This is my very general question. What makes people to drive rashly? I have seen them. They don't follow the rules. Then they, Kiara, can you hear me? Yes. They drive very fast or they drive very slow. They don't follow the rules. Actually, either they have to rush somewhere, okay, or okay. They have to just do a oversmart thing that they know driving, or they just have to create impression on girls or someone that they know driving, okay. And most of the drivers who are driving rashly are none other than youngsters. Okay, because they surely want to create an impression on girls or, you know, on the people that we are young, we are very cool dude. Driving rashly is basically a sign or symbol of them to show off that they are being a cool dude. Okay, and this is the thing. Majority of youngsters are also using their lives. Due to this careless attitude of their, due to this show of attitude of their, majority of youngsters are losing their lives. I'll tell you a simple example of my classmate who is just of my age. Due to rash driving, he met a road accident. His entire brain is being bumped up. And now he's being paralyzed and in coma.
So this is the reason, just due to a lack of your carelessness, this careless attitude, this show of attitude has been endangered and ruined your entire life. So it would be my request, heartfelt request, girls will get impressed by you and your nature. Okay, so there is no thing to drive rashly and show off the world that you know driving, or you are being cool dude, or you are being handsome, or to grab attention. You are losing the attention from the Lord, and you are, you know, totally endangering your life. So you need to be very, very, very careful regarding this. And secondly, there was a question when I met Mother India Cares founder Dr. Rajendra. So when he discussed his concept, I said it's a wonderful concept. Okay, but what are the circumstances that are not allowing people to help other people who has met with the road accident? This is the basic question in everyone's mind. कि अगर कोई सड़क पे किसी का एक्सीडेंट हो रहा है तो लोग क्यों उसकी मदद करने नहीं आते हैं. एंड व्हाट इज द बेसिक आंसर वी ऑल गेट, कि कौन पुलिस के लफड़ों में पड़े. दिस इज द बेसिक. ओके, सो व्हेन आई आस्क्ड हिम द सेम क्वेश्चन, तो ही सेड कि देयर इज अ रॉ, कि अभी जो भी रोड एक्सीडेंट होता है उसको कोई पुलिस की पूछताछ नहीं होगी. इनफैक्ट ही विल बी फेलिसिटेड विद द अवार्ड्स एंड ऑल. And that is what Mother India Care is doing. Those people who are helping people who have been suffered from road accidents, and those who have helped such people, Mother India Care is being felicitating them. क्योंकि ज्यादातर लोगों को माइंड में ये होता है कि हम अच्छा कर रहे हैं, हमें क्या रिवॉर्ड मिलने वाला है, कहीं कुछ लफड़े में ना पड़ जाए. बट मदर इंडिया केयर ने ऐसे लोगों की सोच बदल दी है. वो फेलिसिटेट कर रहे हैं ऐसे लोगों को जो हेल्प कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं, है ना. लेकिन सिर्फ ये अभी भी लैक ऑफ अवेयरनेस है जो मेरे जैसे भी बहुत लोगों के अंदर थी, कि अगर हम किसी की हेल्प करते हैं तो हम पुलिस के लफड़े में पड़ते हैं, जबकि ऐसा नहीं है. आप कोई लफड़े में नहीं पड़ने वाले हैं, ठीक है. सो विदाउट हैविंग अ फियर ऑफ इट इन माइंड, प्लीज हेल्प पीपल. किसी ना किसी का भाई है, बाप है, बेटा है, किसी ना किसी की बहन है, बाप है, बेटा है. Okay, so please be very, very, very careful, and please alert your mind. जितने भी प्रेस वाले आज हमारे साथ मौजूद हैं, हम सबको आपकी यही मदद चाहिए कि हम एक अवेयरनेस फैला सके कि ऐसा कुछ नहीं है, कोई लफड़े में नहीं पड़ने वाले हो. ओके, सो प्लीज बिना डरे हेल्प करना सीखो. मैंने देखा है ये सिंपल चीज, कि जब भी कोई एक्सीडेंट होता है लोग आजू बाजू गैदर होते हैं तमाशा देखने के लिए. एवरीवन हैज बीन गैदर्ड, बट नो वन हैज द करेज टू हेल्प. ओके, इफ यू डोंट वांट टू हेल्प, बट दिस कैन बी अ वेरी सिंपल, यू हैव टू कॉल 108. वो भी बहुत लोग कम करते हैं. एवरीवन इज जस्ट स्टैंडिंग एंड लुकिंग टू बॉडी टू द पर्सन, नॉट दे डोंट वांट टू हेल्प. सो सी, from this press conference we just want to create a awareness among people, among the road users, that we should help without thinking of anything. ek maine bahut achhi story suni thi ki kisi ne bhagwan se pucha ki bhagwan aapko avtar lene ki zarurat kyu padti hai. ठीक है, वो चाहे तो किसी को भी ऑर्डर दे सकता है कि उसके बच्चों को बचाओ, इतने सारे लोग हैं, तो क्यों उसको अवतार लेने की जरूरत पड़ती है. तो एक बहुत अच्छा रिप्लाई आया था कि जब भी कोई बच्चा उसका मुसीबत में होता है ना, तो भगवान ये नहीं सोचता कि आजू बाजू कौन है, वो खुद ही आता है उसकी मदद करने, है ना. तो हमें लोगों की जिंदगी में एंजल्स बनकर काम करना है. आज एंजल्स बनकर हम ये एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर जुड़े हैं, तो जरूर इससे हमारा कुछ अच्छा पॉजिटिव अवेयरनेस मैसेज जाना चाहिए, ताकि हर कोई पर्सन जिसके अंदर भगवान बैठा हुआ है वो दूसरों की मदद करना सीखे. दैट्स व्हाट आई वांटेड टू टेल. एंड टू ऑल द रोड यूजर्स, प्लीज कोऑपरेट विद पुलिस. आप जानते नहीं है, आई हैव बीन इनटू प्रेस लाइन फ्रॉम 5 years.
ट्रस्ट भी काफी सारे पुलिस वाले आके मुझसे ये कहते हैं कि मैडम हम जब रोकते हैं किसी को, जब उनको वो करते हैं पूछताछ करते हैं तो गालियां देने लग जाते हैं लोग कि तू जानता नहीं, फोन करवाते हैं गालियां देते हैं या क्या. इवन इन कोरोना टाइम इफ एवरीवन वाज आस्क्ड टू वियर अ मास्क, ओके, और मास्क बिना उनको कुछ फाइन लगाने होते हैं, बट दैट पुलिस गाय टोल्ड मी कि मैम हम कैसे रोके, यहाँ ट्रैफिक ही बेकाबू हो रही है तो हम कैसे रोके. देखिए गवर्नमेंट सर्विसेज में भर्तियां कम हो रही है, कैपेबिलिटीज कम है, इस पोस्ट को हासिल करने के लिए ट्रैफिक पोस्ट को बहुत सारी कड़ी मेहनत लगती है, बहुत सारे एग्जाम्स पास करके आपको एक पोस्ट मिलती है, तो वो ट्रैफिक पुलिस की भर्तियां काफी कम होती है. कम है लोग हमारे शहर में, ज्यादा नहीं है, ठीक है, पॉपुलेशन ज्यादा है, ट्रैफिक के लिए लोग कम है, पुलिस वाले कम है, तो हमारा एज अ सिटीजन फर्ज बनता है कि हम उनकी मदद करें, उनको कोऑपरेट करें, उनको गालियां नहीं दें. अक्सर शिकायतें होती है लोगों को कि पुलिस ब्राइब लेती है, रिश्वत लेती है, 100-200 लेके छोड़ देती है, लेकिन जब वही पुलिस अपना फर्ज निभाती है, ठीक है, तब हम उसको गालियां देने लग जाते हैं. So as a road user, it is a duty of each and everyone, whether he is a police, whether he is a press person, whether he is a minister, whether he is a prime minister of India, and whether he is a president of India. Each and everyone, rules are same for everyone and they have to follow. Agar signal hai, to president ki bhi gaadi ruknii chahiye, prime minister ki bhi gaadi ruknii chahiye, press ki bhi gaadi ruknii chahiye, kisi ko allow nahi hona chahiye. Rules are equal and same for everyone. और President, Prime Minister जनता की मदद करने के लिए है, उनसे मदद मांगने के लिए नहीं है, ठीक है, और मदद दोनों तरफ से equal होती है. हमको भी पुलिस से cooperate करना पड़ेगा, उनकी respect करनी पड़ेगी. आप जानते नहीं है बहुत कम पगारों में पुलिस वाले काम करते हैं, अपना फर्ज निभाते हैं, तो प्लीज सारे रोड यूजर्स अपना फर्ज समझ कर पुलिस की मदद करें, देश की मदद करें और लोगों को बचाना सीखें. धन्यवाद. मैम आई वांट टू से समथिंग. यस, बी अलर्ट, बी सेफ, सतर्क रहे, सुरक्षित रहे, स्टॉप एट रेड, अदरवाइज यू विल बी डेड. जब भी कोई गाड़ी चलाता है तभी उसका मन शांत रहना चाहिए, वरना वो बहुत तेजी से चलाएगा. Yes, you are right, Kiara Mittal, and I'm very, very thankful to anchor Krishma Mani के इतना उन्होंने beautiful जो explanation दिया है road safety के ऊपर, और जो वाकई में exactly real life problems हैं उनको डिस्कस किया है वहां पे, और हमें बताया है कि वाकई में हमें डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बेसिकली हमें और किसी चीज का डर नहीं है जितना डर हमें पुलिस का है. बस एक यही डर को लेके हम किसी की भी हेल्प नहीं करना चाहते. अगर डरना हो तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा जो रोड यूजर होगा जो मतलब इतना बड़ा हादसा हुआ है और उसको इस तरह से देख सिर्फ निकल ही जाएगा. तो आई थिंक एवरीवन वांट्स टू हेल्प अदर्स, बट ये एक जो पुलिस का डर है, वाकई में इस चीज का अवेयरनेस हम सबको होना चाहिए, और ये जरूरी है कि अगर जिन लोगों को इस बात का अवेयरनेस नहीं है, हम एज मदर इंडिया केयर सपोर्टर्स जो है हम लोगों को अवेयर कर सकते हैं, कुछ इस तरह से रैलियां निकाल सकते हैं, कुछ ऑनलाइन वे से जो है पैसे कन्वे कर सकते हैं थ्रू वीडियो, थ्रू ऑडियोस, और गवर्नमेंट की तरफ से भी जो है एक ऐसा सपोर्ट मिलना चाहिए कि वाकई में ऐसा जो जहां पे हो रहा है तो आप प्लीज बिना डर बिना झिझक के आप लोगों को सपोर्ट करें. नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट डॉक्टर जोसाना सिंह who will speak on road safety issues and solutions. Welcome Dr. Josana Singh. Kindly unmute your mic.
थैंक यू सो मच आत्मजीत कौर और करिश्मा मैम ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है और लिटिल चैंप आपने तो बहुत अच्छे से इतना अच्छा एक्सप्लेन किया है कि लोगों की आँख जरूर खुलेगी जब हमारे ये प्रोग्राम के बाद में जब लोग देखेंगे और हमारे रोड यूजर है उनको ऐसा लगेगा कि हाँ कुछ तो हमारे साथ में जो गलत होने की जगह पे हम सही कदम उठाए। तो उसके साथ में कुछ मैं थैंक यू सो मच मदर इंडिया केयर डॉक्टर राजेंद्र सर जी ने जो सोसाइटी के लिए इतना अच्छा अवेयरनेस प्रोग्राम बना रहे हैं और एवरी ईयर जो उन्होंने प्रोग्राम में कैंपेनिंग कर रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन और धन्यवाद और मुझे यहाँ पर इन्वाइट करने के लिए स्पेशल थैंक यू। सो पहले तो मैं ये कुछ टिप्स बताना चाहती हूँ जिससे लोगों को ये छोटी छोटी बातों पर उनकी लाइफ चेंज कर सकती है। तो पहले तो ये जो फिल्म स्टार जो हमारे जो मूवीज में आते हैं जिसके बड़े बड़े फैन होते हैं लाखों लोग उनको देख के फॉलो करते हैं अगर उन्होंने हेयर कट करवा दिया तो उसके जैसा हेयर कट भी होता है। तो प्लीज मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ सारे स्टार को कि उनको इन चीजों को फैन को बार बार समय समय पर उनको ये कहें कि कोई भी स्टंट हो जो रोड पे कर रहे हैं वो उनके एक एक्सपर्ट के द्वारा कर रहे हैं वो ऐसे अपने ओन से नहीं कर रहे हैं। तो उनको समय समय पर इस अवेयरनेस इस मैसेज का देना बहुत जरूरी है और आप लोग अगर दोगे तो बहुत इजीली फैन और पूरी जनता आपके साथ में रहेगी और आपको ये रोड सेफ्टी के लिए आपको ये काम आपको आगे बढ़ के करना है। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ सारी फिल्म इंडस्ट्री को जो ये रोड सेफ्टी में अपना हमारे साथ होके एक दो वर्ड भी बोलोगे तो भी लोग कहीं ना कहीं उनके माइंड में रहेगा क्योंकि मैं एक साइकोलॉजिस्ट हूँ मुझे पता है कि अगर कोई इंसान जैसे प्रधानमंत्री ने बोला कि कंपल्सरी है आपको मास्क पहनना तो अगर आपने भी बोल दिया तो रोड यूजर को बहुत राहत मिलेगी एक्सीडेंटल जो हमारा जो गोल है हम 10 साल में जो गोल हमने डिसाइड किया है कि जीरो डेथ और एक्सीडेंटल मिनिमल होने चाहिए वो हम बहुत ईजिली हो जाएगा। और मैं पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि जो किड्स को है ना गेम लाके दे देते हैं जो 5 इयर्स 7 इयर्स जो 9 इयर्स है एज अ साइकोलॉजिस्ट जो माइंड में 9 इयर्स तक जो हम भरेंगे तो जो बहुत खतरनाक है ना गेम आजकल तो आ रही है जो बनाई गई है उससे बहुत कम कीजिए ताकि बच्चे के कम से कम है ना जो माइंड में उसके फिट हो गया तो वो बड़े हो गए वैसा ही बिहेव करेंगे और वैसा ही वो उनको ऐसा लगेगा कि हाँ मुझे भी ऐसा ही करना है क्योंकि मैंने बचपन में ये एक्सीडेंटल वाला गेम खेला था कार रेसिंग का है जितने भी कार रेसिंग के जो गेम है उसे नहीं करना चाहिए। मैं ये सभी रोड यूजर को भी हम निवेदन करना चाहती हूँ कि अपनी सुरक्षा सबकी सुरक्षा होगी आप जो भी एक प्लेस है हमारी मदर इंडिया के लिए एक प्रतिज्ञा है आप उसे साइन कीजिए उससे आपको आपके मन में भी रहेगा कि मैं कुछ अपनी सोसाइटी के लिए कुछ कर रहा हूँ इससे आप तो बचोगे ही लेकिन सामने वाला भी बचेगा और रोड यूजर का सबसे बड़ा योगदान रहेगा हमारे लिए और जनता से यही रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। और जब भी एक्सीडेंटल होता है तो जैसे करिश्मा मैम ने कहा कि भीड़ जमा हो जाती है लेकिन कोई किसी को एम्बुलेंस जो इजीली अवेलेबल है गवर्नमेंट ने अभी तो काफी कुछ कर रहे हैं अच्छा काम भी कर रहे हैं बट हम उसे देखते रहते हैं इतना गवा समय नहीं गवाएं और उसे सीधा एम्बुलेंस को कॉल कीजिए और जहां आसपास के जहां पे भी हॉस्पिटल हो उसे एडमिट कीजिए और उसकी जान बचाने की कोशिश कीजिए ना कि उसे देखते रहना है और पानी तो बिल्कुल नहीं पिलाना है बिकॉज कि उससे शायद खतरा हो सकता है। और उसके साथ में मैं ये गवर्नमेंट को भी एक अपील करना चाहती हूँ बहुत रिक्वेस्ट है कि जो भी हमारे रोड सेफ्टी है जो यूजर है जो रोड के उनको थोड़ा और भी अच्छे स्टैंडर्ड बनाए ताकि जो रोड में गड्ढे हो रहे हैं जो रोड आसपास में है ना पुल में भी है ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही है गाड़ियों में आने जाने में वो जो ट्रैफिक का इश्यूज हो रहा है उससे भी आप थोड़ी सुरक्षा राहत मिलनी चाहिए ताकि ये सब चीज़ों में हम आगे जाके भी बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। ये तो 10 साल का नहीं हम तो सारी जिंदगी इस पे है ना करेंगे काम क्योंकि ये बहुत ही अच्छा सोसाइटी के लिए एक मैसेज है। तो प्लीज हमारे लिए आप गवर्नमेंट से भी यही अपील है कि मदर इंडिया के साथ में थोड़ा सा आप योगदान दोगे तो शायद कहाँ से कहाँ हम इन लोगों को जो एक्सीडेंटल हो रहे हैं उन लोगों को हम बचा सकते हैं। और साथ में ये भी है कि जितने भी लोग हमारे साथ में खड़े हैं जो अभी जो प्रेस है मीडिया है आज का जो हमारा
कॉन्फ्रेंस भी इसीलिए किया है, जो यूजर है उनसे यही अपील है कि मदर इंडिया के लिए प्लीज आप साइन कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये अवेयरनेस करिए, आपके आसपास जितने भी लोग हैं और उनके साथ में ये भी प्रतिज्ञा लिए कि हम गाड़ी को अच्छे से चलाएंगे, हम गाड़ी से है ना बाहर जो कांच भी है ना मैंने देखती हूँ, मैं खुद ऑब्जर्वर हूँ कि कांच के हाथ है ना हिलाते हुए काफी स्टंट करते रहते हैं, बच्चों को भी है ना हाथ भी हिलाते हुए रखते हैं, वो ना करें ताकि एक्सीडेंट और गाड़ी में बैठने के टाइम पे ये भी मैं रिक्वेस्ट करती हूँ सारे यूजर को, लड़ाई मत कीजिए, उससे भी एक्सीडेंट होने के बहुत चांसेस होते हैं क्योंकि उस समय हमारा माइंड काफी डिस्टर्ब हो जाता है और कहीं किसी को सामने वाला तो अच्छे से चला रहा है लेकिन हमने ही ठोक दिया तो प्लीज सारी ये सब चीजों को मैं रिक्वेस्ट करती हूँ सारे यूजर को और मीडिया जो प्रेस आज जो हमारे पास में अवेलेबल है उनको भी उनका भी सपोर्ट चाहते हैं हम, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को हम ये मैसेज दे सके और जहां और उनके माइंड में मेंटली प्रिपेयर रहे कि हमें इन चीजों को सेफ्टी के लिए हमें खड़ा रहना है एक दूसरे के साथ में, ना ही आपका और मेरा नहीं सारे लोगों का काम है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। I'm really thankful to Dr. Josana Singh, इतना important tips, इतना important solutions जो है हमें दिए हैं। बाकी में जो बातें डॉक्टर होने के नाते जो इन्होंने हमें बताई है कि वाकई में जब हम एज अ कपल एक दूसरे से लड़ते हैं या फिर बच्चों से छोटी सी छोटी बात पे झगड़ा हो जाता है, बिकॉज जैसे कि हम देखते हैं आजकल के बच्चों में जो है सबर नहीं है, तो कभी किसी चीज की डिमांड अचानक से, तो गाड़ी चलाते वक्त तो ध्यान कहीं चला जाए, कहते एक सेकंड की देरी और बहुत कुछ हो सकता है, बहुत बड़ा हादसा हो सकता है। यस, डॉक्टर जोसाना सिंह ने जो हमें सॉल्यूशंस बताए, जो इश्यूज बताए हैं कृष्णा मणि जी ने, मुझे लगता है कृष्णा मणि जी भी कुछ कहना चाहती हैं, तो मैं आपके पास जरूर आऊंगी कृष्णा मणि जी। अगर इससे पहले मैं जो हमारे मदर इंडिया केयर के फाउंडर मिस्टर राजेंद्र सिंह जी हैं, मैं उनको इनवाइट करना चाहती हूँ, जो जिनका मतलब अगर मैं बोलूं तो एक वन मैन आर्मी ने ये जो है स्टार्ट किया, और कहते हैं कि रास्ते जब है चलना होता है तो अकेले चलना होता है और कारवा खुद ब खुद बनना चालू हो जाता है, लोग अपने आप पीछे जुड़ना शुरू हो जाते हैं। तो बहुत मतलब बड़ा गोल लेके राजेंद्र सिंह जी तो आए हैं और एज अ गुड सिटीजन हमें उनका साथ देना है, बिकॉज ये अकेली प्रॉब्लम उनकी नहीं है या किसी की पर्सनल नहीं है, हम सब की है, बिकॉज वे आर द रोड यूजर्स। तो हम सबको एक अपना फर्ज निभाना है। तो आई वुड लाइक टू इन्वाइट मिस्टर राजेंद्र सिंह जिन्होंने जो हमारे मदर इंडिया केयर के फाउंडर हैं और वाकई में बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं और हम सबको अवेयरनेस कर रहे हैं पूरे इंडिया को, जो ये बात बताई जानी बहुत जरूरी है, जिसमें जो अवेयरनेस कैंप्स चल रहे हैं जैसे कि हमारे ऑलरेडी कृष्णा मणि जी बता चुके हैं, डॉक्टर जोसाना जी बता चुके हैं, और सबसे ज्यादा जो अच्छा प्रेजेंटेशन दिया क्यारा मित्तल ने, और हम सब इनकी सपोर्ट में खड़े हैं और आज हमें मिलके ये जो प्लेज है वो साथ में जो है साइन करनी है, सपोर्ट करना है। और मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगी, सीधा मैं मिस्टर राजेंद्र सिंह जी को जो है इनवाइट कर रही हूँ कि वो दो शब्द हमारे सामने रखें। यस, वेलकम राजेंद्र सिंह सर, आई एम रियली थैंकफुल कि आपकी वजह से हम सब जो है यहाँ पे जुड़े हैं और बहुत ही बड़ा और बहुत ही इम्पोर्टेंट मिशन को जो है हम डिस्कस कर रहे हैं। डेफिनेटली हम इसको अपने लाइफ में भी अप्लाई भी करेंगे और दूसरों को भी बताएंगे कि ये रोड का जो वायरस है, बैड वायरस रोड है जो चल रहा है, हमें इससे कैसे बचना है। बाकी बीमारियों से तो डेफिनेटली हम बच जाएंगे, कोरोना को भी हम डिफीट कर देंगे, मगर ये वायरस को भी जो है हमें अपनी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए
डिफीट करना है तो कैसे होगा? हम सब सपोर्ट करेंगे डेफिनेटली मदर इंडिया केयर को, और गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट है कि जैसे हम गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं वैसे वो भी मदर इंडिया केयर को सपोर्ट करें। तो वेलकम सर। यस सर। नमस्कार, नमस्कार सबको, अपनी टीम को, जितने भी लोग यहाँ पर हैं अभी स्टूडियो में, सबका मैं दिल से, तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। और स्पेशल थैंक्स टू कियारा, सल्यूट टू यू कियारा फॉर योर सच ए ब्यूटीफुल लवली कॉन्फ्रेंस। यू हैव डन ए गुड जॉब, यू आर डूइंग ए ग्रेट जॉब फॉर द नेशन, एंड आई एम श्योर बिकॉज ऑफ योर इनिशिएटिव्स, योर अवेयरनेस इनिशिएटिव्स, रोड यूजर्स दे विल स्टार्ट थिंकिंग टू work on it to adhere our all initiatives. मैं ज्योत्सना, डॉक्टर ज्योत्सना जी का भी धन्यवाद करता हूँ, डॉक्टर कृष्णा मणि का भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आप लोग आए यहाँ पर स्टूडियो में आके, मेरा प्लेजर सर, आप लोगों ने आके अपना समय निकाल के अच्छे उद्देश्य के लिए अपने अपने व्यूज, अपने अपने वर्ड्स रखे। और हाँ, आत्मजीत का भी धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने काफी वर्क किया और करते रहिए ताकि हमारा जो गोल है अचीव करने का, जो बहुत बड़ा गोल है, छोटा नहीं है, सपना है एक तरह से, ये बहुत बड़ा सपना पूरा होगा अगर सारे ही देशवासी हमारे साथ जुड़ जाएं। और मुझे उम्मीद है कि सब लोग जुड़ेंगे, सब लोग साथ देंगे, और हम अपने उद्देश्य में, जो कि एक बहुत नेक उद्देश्य है, सब लोगों का भला करने के लिए है, ताकि आने वाले दशक में यही कामना है कि किसी की सड़क हादसे में मौत ना हो, किसी को गंभीर चोट ना आए, सब लोग आराम से रहें अपने अपने घरों में। अगर कोई घर से जाता है तो लौट के आराम से घर वापस आए, रोज अपनी फैमिली के पास रहे, यही हमारी कामना है आने वाले दशक के लिए। तो 15 नवंबर के दिन हमारी बड़ी इवेंट है, हम देशवासियों को यह गुजारिश करते हैं कि उस दिन जरूर आप 6 बजे कैंडल जरूर जलाइएगा, यहाँ भी हों वो, इसलिए कि जो जो लोग, जिन जिन लोगों की मौत हुई है सड़क हादसों में, उनको एक ट्रिब्यूट दिया जाए, और ताकि हमारे साथ या हमारे किसी फैमिली मेंबर के साथ ऐसा भविष्य में कभी ना हो, ये एक हम दिली कामना करनी है हम लोगों ने उस दिन। तो जरूर मैं देशवासियों से अपील भी करता हूं कि सब लोग जरूर इस तरह से हमारा साथ दें। धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, आपने बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताई। वाकई में जो हम सिर्फ जुबान से या फिर कहने से आपके साथ नहीं हैं, हम वाकई में परसों यानी कि 15 नवंबर 2020 को शाम को 6 बजे कैंडल जरूर बर्न करेंगे उन सब के लिए जिनकी रोड पे, जो रोड एक्सीडेंट्स में जो है मौत हो चुकी है, जो हमको छोड़ के जा चुके हैं, भगवान न करें ऐसा दोबारा किसी के साथ हो, तो इन सब के लिए जरूरी है कि अभी भी वक्त रहते जो हमारे पास अपने हैं उनको जो है सपोर्ट करें, उनको समझाएं, और खुद को भी समझने की जरूरत है कि जब हम रोड यूज कर रहे हैं, जब हम रोड यूज कर रहे हैं तो हमें किन किन बातों का जो है ख्याल रखना है। बहुत छोटी छोटी बातें, मगर ये छोटी छोटी बातें जो है हमारी लाइफ को जो है सेव करती हैं, बचाती हैं। और हम हर रोज जो है रोड यूज करते हैं, वापस आते हैं घर पे सुरक्षित, अपने घर वालों के पास, अपने बच्चों के पास, अपने पेरेंट्स के पास, खुद का नहीं तो कम से कम अपनी फैमिली के बारे में सोचिए, उनके बारे में सोचिए कि जो आपके लिए आपके घर पे वेट कर रहे हैं, कम से कम उनके लिए जो रोड को सेफली यूज करें, खुद के लिए, खुद की फैमिली के लिए और दूसरों के लिए भी।
तो यहाँ पे मैं भी कुछ बताना चाहूंगी, जैसे कि कृष्णा मणि मैम ने बताया कि लोगों को पता ही नहीं है कि अगर कभी रोड एक्सीडेंट हो जाता है तो अगर उनके पास जो है गाड़ी नहीं है या फिर किसी तरीके से वो हेल्प करना चाहते हैं, मगर उन वो जैसे रास्ते पे कोई पैदल ही चला जा रहा है तो उसके पास कोई गाड़ी नहीं है कि वो ऐसे किसी एक्सीडेंटल पर्सन को उठा के जो है हॉस्पिटल तक ले जाए। तो उन्होंने एक नंबर बताया, डेट इज 108। तो यहाँ पे मैं एक और नंबर एड ऑन करूंगी, डेट इज 104। तो अगर आपको कभी भी एम्बुलेंस बुलाने की जरूरत हो आप 108 पे भी कॉल कर सकते हैं, 104 पे भी कॉल कर सकते हैं। 104 के और भी बहुत सारे काम है, जैसे किसी को ब्लड की इमरजेंसी में रिक्वायरमेंट है या फिर आपको रास्ते पे कोई भी ऐसा पर्सन जो कहना नहीं चाहिए लावारिस है या कोई ऐसा पर्सन जो डिसेबल है, चल नहीं पा रहा है किसी भी वजह से, तो 104 उसको जो है एड प्रोवाइड करती है। तो 100 के बारे में तो सबको पता है एंड 101 के बारे में भी सब जानते हैं, मगर ये 104 और 108 के बारे में भी हम सबको पता होना चाहिए। जैसे कि सेकंड बात डॉक्टर ज्योत्सना मैम ने बताई कि हमें कभी भी घर से जो है माइंड सेट जो है वो बिगाड़ के नहीं चलना, माइंड सेट बहुत ही प्रॉपरली सेट करके चलना है कि हाँ हम कैसे जाने वाले हैं, किस वे से जाने वाले हैं, कैसे जो है वो पूरा का पूरा रास्ता तय होगा। अगर आपको किसी जगह पे पहुंचना है तो आप पहले से ही उसका टाइम सेट करके चलिए कि अगर रास्ते में ट्रैफिक है तो डेफिनेटली आप वो टाइम बीच में लेके चलो, ये ना हो कि आपके पास उस जगह पे पहुंचने के लिए आपको 20 मिनट चाहिए तो आप तब घर से चल रहे हैं जब आपके पास सिर्फ 15 मिनट्स रह गए, डेफिनेटली आप वहां पे गाड़ी तेज चला के पहुंचने की कोशिश करेंगे। तो इट मीन्स के वो आपके जान को भी खतरा है, आपकी फैमिली को भी रिस्क है, क्योंकि आप अकेले नहीं चलते, आपकी फैमिली पूरी चल रही है। अगर आप अकेले भी जा रहे हैं तो आपकी फैमिली आपके साथ है, तो कभी भी ऐसा मत समझिए कि आप रोड पे अकेले जा रहे हैं, जो आपके घर पे पीछे बैठे वेट कर रहे हैं वो आपके साथ हैं और आपके साथ साथ दूसरे की लाइफ को भी जो है रिस्क हो सकता है। हो सकता है आपको जरा सी खरोच आए मगर दूसरी तरफ अगर उसका ज्यादा नुकसान हो गया तो क्या आप अपनी जिंदगी में रहती जिंदगी में अपने आप को माफ कर पाएंगे? नहीं, मुझे नहीं लगता। क्या आप कभी चैन की नींद सो पाएंगे इस तरह से? नहीं, पॉसिबल ही नहीं। तो सुरक्षा जो है वो आपके हाथ में है, हमारे खुद के हाथ में है। दूसरों को जो है बताते रहते हैं कि ऐसे नहीं ऐसे चलो, जैसे आम तौर पे अक्सर क्या होता है कि मेन रोड पे जो है हम बड़े आराम से चलते हैं, मगर जब बारी आती है अंदर वाली जो रोड टर्न्स की या फिर गलियों की अगर मैं बात करूं तो हम ऐसा फील करते हैं यार गली में कौन जा रहा होगा ना, तो कोई बात नहीं यहाँ पे हम तेजी से चला लेते हैं। तो कभी कभार क्या होता है गलियों में छोटे छोटे बच्चे खेल रहे होते हैं, बच्चों को इतने सेंस नहीं होती है। आप यहाँ पे ये कहने की कोशिश करेंगे कि बच्चों का ध्यान है वो पेरेंट्स रखे, तो आपको पता है जैसे बॉल को जब आप फेंकते हो तो बॉल एक जगह पे नहीं टिक के रह सकती, वैसे बच्चे भी एक जगह पे टिक के नहीं रह सकते, चाहे पेरेंट्स उनके पीछे हैं और ना ही पेरेंट्स से इतनी जल्दी भाग के अपने बच्चे को बचाया जा सकता है। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहूंगी कि कभी भी ऐसा मत सोचिए कि हम गलियों में जो है बहुत तेजी से चला लेंगे, लेन में बहुत तेजी से निकल जाएंगे तो बहुत जो है हम बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, बहुत जल्दी पहुंच के हमें बहुत पहले से कुछ अवार्ड मिल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अब वाकई में दूसरे के बच्चे को जो है पूरी फैमिली को जो है स्पॉइल करने का एक पूरा वो इरादा बना के निकलते, चाहे आपके माइंड में ऐसा कुछ सेटअप नहीं है मगर हो सकता है। तो किसी को ब्लेम करने की बजाय के खुद को क्यों ना हम सुधारें। नो डाउट मैं यहाँ पे ये भी एक बात कहना चाहूंगी, नो डाउट कि गवर्नमेंट्स की भी कहीं ना कहीं कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटी है, जो सड़कों में टोए हैं खड्डे हैं, हम लोग हेलमेट पहन लेंगे अगर सड़कों में टोए खड्डे हैं तो डेफिनेटली चोट आने का डर है, मगर कहीं ना कहीं तो
हम ठीक हों तभी हम गवर्नमेंट को ब्लेम करें, अगर हम ठीक नहीं है तो गवर्नमेंट को ब्लेम कैसे कर सकते। गवर्नमेंट को भी इस टाइम पे सोचना चाहिए कि जहां जहां पे रोड्स को जो मुरम्मत होने की जरूरत है वो करवाए टाइम टू टाइम, बिकॉज हम अक्सर सुनते हैं न्यूज़पेपर में ये जो इलेक्शन के पास कुछ बिल पास हुए थे, कुछ पेपर्स निकले थे, वो पेपर्स में रोड कंप्लीट हो चुकी है, 3 साल हो गए, हर बार वो रोड पेपर्स में बन रही है बट एक्चुअल में वो जो है दिखाई नहीं दे। तो गवर्नमेंट को भी जो है अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी समझने की जरूरत है। हम लोग समझ जाएंगे, पर्सनली समझ जाएंगे, बिकॉज हमें अपनी फैमिली प्यारी है, हमें अपनी जिंदगी प्यारी है, हमें दूसरों की जिंदगी को रिस्क में नहीं डालना। हम लोग हेलमेट डाल लेंगे, मगर आपको भी जो है कुछ जो है करना होगा। तो अगर आप नहीं करेंगे तो डेफिनेटली मदर इंडिया के जान के हम लोग जो मदर इंडिया केयर के सपोर्ट में खड़े हैं, डेफिनेटली वी विल डू। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो बहुत शर्म की बात है, मगर हम अपना फर्ज अगर नहीं समझ रहे हैं तो ये हमारे लिए शर्म की बात। तो मैं सभी व्यूवर्स को, सभी रोड यूजर्स को यही कहना चाहती हूँ लास्ट में, जैसे कि जो हमारी क्यारा मित्तल ने कहा, डॉक्टर जोसाना सिंह ने बहुत ही अच्छे अच्छे सोल्यूशन दिए, कृष्णा मणि मैम ने जो इम्पोर्टेंट टिप्स दिए, हम सबको वाकई में अवेयर होने की जरूरत है। कम से कम अगर हम डॉक्टर से नहीं डरते, लॉयर से नहीं डरते, इंजीनियर से नहीं डरते, तो पुलिस से क्यों उतना डरते। वो भी तो इंसान है जो हमारे लिए रोड्स पे खड़े हैं, और हम तो बाइक पे, साइकिल पे, कार पे बैठ के जाते हैं। क्या आपने कभी किसी पुलिस वाले को चौक में चेयर लगा के बैठे देखा है, ड्यूटी देते देखा है, जो एक सच्चा पुलिस ऑफिसर है? क्या वो बैठे बैठे सीटी बजाता है और चालान काटता है? क्या आपको जब वो मुंह आपके मुंह पे मास्क डालने के लिए कहता है तो क्या आप खुद के मुंह पे मास्क नहीं होता है? हाँ, मैं कुछ रेस्पॉन्सिबल पुलिस ऑफिसर्स की जो है यहाँ पे बात कर रही हूँ, कुछ इरेस्पॉन्सिबल भी पीपल हैं, मगर इसका मतलब क्या है? कोई हमें कहेगा तभी हम करेंगे। क्या ये हमारा जो लाइफ का फंडा है कि जैसे देखिए, जब हम छोटे हैं पेरेंट्स बार बार कहते हैं ये कर लो, वो कर लो, अपना बैग सेट कर लो, अपनी स्टडी कर लो, तब हम बच्चे हैं बिकॉज हम इतना अवेयर नहीं। मगर जब हम खुद पेरेंट्स हैं, हम खुद जानते हैं हमारे लिए क्या अच्छा है, हमारे लिए क्या बुरा है, तब क्या हम किसी पुलिस ऑफिसर के कहने की वेट कर रहे हैं कि हमें सीट बेल्ट बांधना है, हमें अपने मुंह पे मास्क डालना है क्योंकि हमारी सेफ्टी छिपी है, और वो पुलिस ऑफिसर उठ के हमें बता रहा है? क्या हमें नहीं पता है? हमें इस बात को जो है समझना है, अप्लाई करना है। ये मैं सभी रोड यूजर्स को बोल रही हूँ, और हमारे एंकर कृष्णा मणि जी कुछ कहना चाहते हैं तो आई वुड लाइक टू इनवाइट हर। यस मैम। मैम, जैसे हम लोगों ने अभी बात की कि जो भी सड़क पे चल रहे हैं उनका भी ध्यान रखना है, लेकिन सड़क पे ना जानवर भी रहते हैं, ठीक है? आपने देखा होगा रोड रस्तों पर काफी सारे कुत्तों की डेथ्स होती है, बीच में कुत्ते पड़े रहते हैं, गाय पड़ी रहती है। मुझे नहीं लगता, मुझ में भी अवेयरनेस है कि वो कोई टोल फ्री नंबर पे कॉल करके वो कुत्तों को ले जाने के लिए या वो बोले, लेकिन सड़क पे जानवर भी हैं। आपको खाली इंसानों के ठोकने का नहीं, जो जानवर भी चल रहे हैं उनके भी केयरफुल रहने का वो ध्यान रखना पड़ता है। आप देखेंगे आए दिन, जैसे क्यारा ने बताया कि एक मिनट में एक रोड इंजरी होती है, वैसे जानवर भी ठुकते रहते हैं। आपने देखा होगा, आप कभी भी जाते हैं रोड रस्ते पे कुत्ते पड़े होते हैं और ऐसे ही उस पे मक्खियां चढ़ती है, वो बीचों बीच वो पड़े रहते हैं। इंसान को तो फिर भी कोई उठा के, थोड़ा लेट से डेथ के बाद ही, लेकिन उठा के करता है, कुत्तों और जानवरों को कोई नहीं उठाता है ना? तो ये भी एक ख्याल रखना है। सेकेंडली, अगर हम सब आज जो इतने जितने जुड़े हैं, एक शुरुआत ये कर सके कि अपनी गाड़ियों में ना सेफ्टी किट या फर्स्ट एड किट रखना चालू करें,
तो अगर कोई भी हमें ऐसा दिखता है तो क्या पता अनजाने में ही सही हम किसी के काम आ जाए। देखिए अंदरूनी चोट तो हम हील नहीं कर पाएंगे, लेकिन बाहर का जो बेसिक नॉलेज है, डेटॉल लगाना, ऑइंटमेंट लगाना, पट्टी करना, ये बेसिक नॉलेज कैरी करके अगर हम सब सेफ्टी किट या फर्स्ट एड किट रखें तो भी हम काफी सारे लोगों की मदद कर पाएंगे। ठीक है, ये भी एक हम चीज, पहले कंपनीज है ना, कार कंपनीज देती थी फर्स्ट एड किट अपनी गाड़ियां जब देती थी, अब तो पूजा बॉक्स या दो तीन अलग अलग गिफ्ट देती और ये गिफ्ट बंद कर दिया। हालांकि ये गिफ्ट बहुत ज्यादा जरूरी है वो सब गिफ्ट से, है ना, लक्ष्मी माँ या हमारे कोई भी भगवान, हम अगर लोगों की हेल्प करते हैं तो वैसे ही प्रसन्न रहेगी हमसे। ठीक है, लेकिन जो हमारा धर्म है सेवा करने का, जो मानवता करने का, जो कर्म करने का, वो सब ही हम करते रहे तो भगवान वैसे ही प्रसन्न रहेंगे। उसी में ही आपका सब तीर्थ वीर्थ भी आ गया। तो अगर हम सब एक एक सेफ्टी किट या फर्स्ट एड किट गाड़ी में रहे जिसमें बेसिक आपका पट्टी, डेटॉल, कॉटन, ऑइंटमेंट, ये सब बेसिक्स रहते हैं जो भी, वो खाली रखना स्टार्ट करें तो भी हम काफी सारे लोगों की हेल्प कर सकते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा। मुझे एक बात याद आ गई, मैंने कहीं पे पढ़ी थी, कहते आप मंदिर जाए ना जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मगर आपके पास से अगर एम्बुलेंस निकल रही है तो भगवान से प्रे जरूर करें। तो मुझे लगता है कि वहां पे जो है भगवान के घर पे हाजिरी लग जाती है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने दो डिस्कस किए कि यस, अकेले इंसान नहीं चलते हैं, ये सिर्फ इंसानों के लिए रोड नहीं है, वाकई में जानवर भी चलते हैं और बहुत सारे जानवर होते हैं, उनमें कुछ रैट्स भी होते हैं जो बहुत छोटे होते हैं और अक्सर ट्रक ड्राइवर्स को वो नहीं दिखाई देते हैं, कुत्ते चलते हैं। और मैं अगर अपने एरिया की बात करूं, यहाँ पे तो पिग्स भी चलते हैं और पिग्स के छोटे छोटे बच्चे, और आप बिलीव नहीं करोगे, जब पिक्स चलते हैं ना वो एक झुंड में चलते हैं और पिक्स को दिखाई कम पड़ता है और वो बहुत ही जल्दी डर जाते हैं। तो जब उसके पास से कोई गाड़ी निकलती है, चाहे वो कोई साइकिल भी निकल जाता है, वो इतना डर के सिमट जाते हैं, उनको नहीं पता चलता कि उन्होंने कब और कैसे रोड क्रॉस करनी है, वो इतना घबरा जाते हैं हल्की सी आवाज से भी। तो आपने बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया कि ये सिर्फ जैसे वो हमने एड देखी कि ये किसी के बाप की रोड नहीं है, तो बाकी ये सिर्फ इंसानों के लिए भी रोड नहीं है, बाकी जो जीव है, जानवर है, उनको भी जो है रोड का इस्तेमाल करना होता है। और बहुत सारे जानवर, हमें अफसोस है कि इस तरह से अपनी जान को गवा बैठते हैं। तो सिर्फ हम इंसानों के लिए क्यों सोचे ना, जानवरों के लिए भी हम सोचे। और हाँ, मुझे लगता है कि आज के डेवलपिंग टाइम में काफी सारे ऐसे हर एक सिटी में कुछ जानवरों के लिए मतलब सेक्शंस हैं जहां पे उनको जल्दी से जल्दी जो है मदद जो है मिल जाती है, हेल्प मिल जाती है। अगर आप फेसबुक भी चेक करें तो कई सारे जो डॉग वॉलंटियर्स हैं या फिर एनिमल वॉलंटियर्स हैं, वो जो है हेल्प प्रोवाइड करते हैं। जैसे फटाफट से हम 104 को कॉल लगाते हैं तो हमें ब्लड की जो है रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाती है। तो इस तरह से कुछ वॉलंटियर्स हैं जो एनिमल्स को लेके भी जो है काम कर रहे हैं। तो ऐसी नौबत ही क्यों आए, हम ही इंसान क्यों ना बन जाए। हम अगर इंसान बन जाते हैं तो मुझे लगता है ये काफी सारी डेथ, वो चाहे जानवरों की है चाहे इंसानों की है, जो एक्सीडेंट से, वो बहुत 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 कम हो जाएं। और यहाँ पे आपने एक और बात, जैसे अपन ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक चीज डिस्कस की कि जब कोई ड्राइव करता है उसका मन शांत होना बहुत जरूरी है। ठीक है, आपको नशा भी नहीं करना है, नशा करके भी ड्राइव नहीं करना है। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। मुझे लग रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम ये बात थोड़ा सा डिस्कस करना भूल गए थे, बट नशा करके भी ड्राइव नहीं करना है, वो भी आपके इसको स्पॉइल करता है, डैमेज करता है आपका वो मतलब क्या कॉन्शियस लेवल बिगाड़ देता है। तो ये भी आपको ये भी बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। देखिए बॉम्बे में ये कानून बहुत स्ट्रिक्ट है, मैं जब बॉम्बे गई थी तो मैंने ये कानून देखा था कि वहाँ जो रात को जो डिस्क या पब्स जाते हैं वहाँ ड्रिंक एंड ड्राइव का कानून बहुत स्ट्रिक्ट है।
तो ये खाली बॉम्बे में नहीं होना चाहिए, हर हर शहर में होना चाहिए। ड्रिंक एंड ड्राइव का कानून बहुत स्ट्रिक्ट होना चाहिए और कभी भी आपको ड्रिंक एंड ड्राइव नहीं करना है, स्पेशली ट्रक ड्राइवर्स के यहाँ। आप देखो ये सब चीजें बहुत होती है, हम आए दिन सुनते हैं वो पी के चला रहा था एंड ऑल। तो ये सब एक स्ट्रिक्ट कड़क कानून बनने ही चाहिए। मुझे आपके पास से काफी एक बात और याद आ रही है, ये पॉइंट वैसे डॉक्टर ज्योत्साना मैम का है जो बहुत ही बखूबी एक्सप्लेन कर सकते हैं, और मगर मुझे यहाँ पे एक बात और याद आ रही है, डेट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो ट्रक ड्राइवर्स है वो सामान की बहुत ओवरलोडिंग करके भी चलते हैं, जिससे और जो है एक्सीडेंट्स की कंडीशंस बढ़ जाती हैं। या फिर मैं उन लोगों की बात करूं जो कंस्ट्रक्शन वर्क करवा रहे हैं, यानी कि अपने घर बनवा रहे हैं या फिर दुकानें बनवा रहे हैं, जब वो सामान मंगवाते हैं वो जो सरिया होता है या फिर वो लंबे लंबे जो होते हैं पोल्स होते हैं, जब वो छोटे छोटे वो रिक्शास लेके जाते हैं, तो तब भी बहुत ज्यादा जो है रोड एक्सीडेंट्स के चांस बढ़ जाते हैं। तो इसके रिगार्डिंग मैंने आज से कई साल पहले, नो डाउट नॉट मोर देन 5 ईयर्स, तो आमिर खान का जो है एक शो आया था सत्यमेव जयते, जिसमें उन्होंने ये चीज एक्सेप्ट की थी कि अगर इस तरह करने से, जो वो लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं, उनसे एक सवाल किया गया था कि अगर आपको आपके घर के कंस्ट्रक्शन करनी है तो आप जब सामान मंगवाते हैं वो जो सरिया होता है, वो जो बड़े बड़े लोहे के पोल्स होते हैं, तो अगर आपको इस तरह से मंगवाने पड़ते हो और बीच में किसी का ना चाहते हुए भी एक्सीडेंट हो जाता है, तो आमिर खान का जो जवाब था वो बहुत ही अमेजिंग था कि अगर ऐसा कुछ होने के चांसेस है तो डेफिनेटली वो कंस्ट्रक्शन ही नहीं करेंगे। वो उनका कहना था कि वो लोगों की सेफ्टी को लेके पहले सोचेंगे, अदरवाइज उनको किसी भी तरह का ऐसे कोई काम नहीं करना है जिससे दूसरों को जो है, रोड पे चलने वाले लोगों को या फिर किसी जानवर को जो है प्रॉब्लम हो जाए। तो मुझे लगता है ये बहुत ही बड़ी हमारे लिए सीख है, और ट्रक ड्राइवर्स जो अनएजुकेटेड होते हैं, और इनका कोई ज्यादा कसूर नहीं होता, कसूर तो होता है, मगर इनको जो ओवरलोड करने के लिए मजबूर करते हैं और या फिर इनको मजबूर किया जाता है कि आपको टाइम पे, इस टाइम पे, इस फिक्स टाइम पे आपको जो है दूसरे शहर में जो है सामान पहुंचाना है। रात जाग के ये जो है ट्रक ड्राइविंग करते हैं, तो रात जागना ये हम सब जानते हैं कि हमारी सेहत के लिए जो नींद है वो कितनी इंपॉर्टेंट है, कितना ज्यादा अहमियत है नींद का हमारी लाइफ में। तो ये लोग रात को जाग के जो है ड्राइविंग करते हैं, और बिना नशा किए रात को जागना पॉसिबल नहीं है, और टाइम पे इनको जो है सामान दूसरे सिटी में लोड करना होता है, तो इस वजह से भी जो है ये रात को बहुत तेजी से चलाते हैं। मैं अगर बात करूं तो 100+ की स्पीड होती है इनकी। तो क्या रात को लोग जो है ड्राइव नहीं करते हैं? तो जितना कसूर हम ट्रक ड्राइवर्स का निकाल रहे हैं, मुझे लगता है इनके पीछे जो इनको ऑर्डर्स दे रहे हैं उनको भी जो है इस बात को समझना होगा कि उनकी वजह से किसी ना किसी घर की बर्बादी हो रही है, कोई घर तबाह हो रहा है। और वो एक इंसान के, अगर मैं मोटे मोटे काउंट करूं तो 36 रिलेशन होते हैं, तो अगर एक इंसान चला जाता है तो उसके पीछे के 36 रिश्ते जो हैं वो इफेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे जी हाँ आतंकजीत जी, एक और बात कि आपने अक्सर सबने सुना होगा कि बड़ी सिटीज में ना गाड़ी पास पास में चलती है, बिल्कुल एकदम से ना स्पेस कम रहता है दो गाड़ियों के बीच में, ऐसा ऐसा जनरली हम सबने सुना है कि बड़ी सिटीज में है। तो एक और चीज, जो भी लोग ड्राइविंग करते हैं या जो भी लोग गाड़ियां चलाते हैं, चाहे 2-व्हीलर हो साइकिल हो, गाड़ी के बीच में स्पेस प्रॉपर मेंटेन करें, दूरियां मेंटेन करें, उससे भी आपके एक्सीडेंट्स जो छोटे छोटे भी होते हैं ना टकराने के, वो भी अवॉइड होंगे अगर आप स्पेस मेंटेन करेंगे। दूरियां मेंटेन करनी है, ये भी एक रोड सेफ्टी लॉ है। तीसरा, जो ट्रिपलेट्स वाला सिस्टम है कि फैमिली की फैमिली, 4-5 बच्चे, छोटे छोटे 3-4 बच्चे वो लेके वो घूमते हैं, उससे भी बैलेंस बिगड़ने के चांसेस हैं। आपका ब्रेक लगता है कोई स्पीड ब्रेकर में, उससे भी बहुत चांसेस हैं।
तो देखिए ये एक्चुअली सबको आपको ऐसा लगेगा पॉइंट्स बहुत छोटी छोटी है, लेकिन ये छोटी छोटी गलतियां ही बड़ी गलती का कारण बनती है। ये छोटी छोटी नहीं है, क्योंकि ये हमारी जिंदगी का सवाल है, हमारी सेफ्टी का सवाल है, तो ये पॉइंट छोटे नहीं हो सकते। ये पॉइंट हमारी सेफ्टी को लेके हैं। डेफिनेटली आपने जो कहा वो बिल्कुल सही है, छोटी छोटी बातें हैं, मगर हमें छोटी छोटी बातों से ही छोटी छोटी जिंदगियां, हमारे छोटे छोटे परिवार बच सकते हैं। तो क्यों क्यों ना ये शुरुआत हम अपने आप से करें। तो लास्ट में मैं क्यारा मित्तल से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि वो जो है हमारे व्यूवर्स को जो एक छोटा सा मैसेज कन्वे करें। क्यारा मित्तल, बेस्ट वे टू फाइंड योरसेल्फ इज टू लूज योरसेल्फ इन द सर्विस ऑफ अदर्स। मेरा सभी रोड यूजर्स से रिक्वेस्ट है, आप सभी हमारे साथ रोड सेफ्टी की प्रतिज्ञा लें और उस पर अमल करें। इट इज अ प्रिविलेज टू बी अ पार्ट ऑफ मदर इंडिया किट। थैंक यू। थैंक यू सो मच क्यारा मित्तल, डॉक्टर ज्योत्सना सिंह एंड डॉक्टर कृष्णा मणि, के आप सब ने हमारे साथ जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट डिस्कशन की है इस कॉन्फ्रेंस में। और उम्मीद करती हूँ कि हमारे इस छोटे से प्रयास से बहुत ही लोगों की जो है सोच बदलेगी, और सोच बदलेगी तो जिंदगी बदलेगी। डेफिनेटली वी विल सपोर्ट मदर इंडिया केयर एवरी डे एवरी टाइम। तब तक ख्याल रखिए अपना, सुरक्षित रहिए और हंसते मुस्कुराते रहिए। बाय, नमस्कार।